दिस सीम्स सो इंस्पायरिंग और मेरे इंस्टाग्राम के लिए भी बहुत बढ़िया है. बट क्या आप जानते हैं अनप्रिपेयर्ड वेट लिफ्टिंग कुड बी द बिगेस्ट मिस्टेक ऑफ योर लाइफ. जितने भी एथलीट्स और पावर लिफ्टर्स होते हैं वो एक दिन में उस लेवल पर नहीं पहुंचते हैं. इट टेक्स years ऑफ डिसिप्लिन एंड डेडिकेशन एंड हार्ड वर्क टू रीच वेयर दे आर. तो आप उन्हें देख के इंस्पायर जरूर हो बट कॉपी ना करें अंधाधुंध. Go gradual whenever you start a workout so that you don't land up having serious injuries. 2. Get your blood markers checked before hitting any gym or starting any workout so that you know the real picture of your body.